मिडिल क्लास। यह कोई नायक नहीं है, ना ही यह खलनायक बन पाता है। जिंदगी की भागदौड़ में अक्सर बीच में रह जाता है। ना सपने पूरे कर पाता है, ना ही उनसे दूर रह पाता है। लेकिन तराजू के कांटे की तरह संसार का संतुलन यही बनाता है। प्यार से यह मिडिल क्लास कहलाता है, प्यार से यह मिडिल क्लास कहलाता है। ना इसे गिड़गिड़ाना आता है, ना इसे छीनना आता है। इसे तो केवल अपनी इच्छाओं को प्यार से फुसलाना आता है। कभी अमीर का सारथी बन जाता है, कभी गरीब का साथी बन जाता है, लेकिन खुद की सहायता के लिए किसी से कुछ नहीं मांग पाता है। स्वाभिमानी है यह मिडिल क्लास कहलाता है, स्वाभिमानी है यह मिडिल क्लास कहलाता है। ज़रूरत तो इसे भी है, लेकिन पूछने वाला कोई नहीं। सवाल तो इसके भी है, जवाब देने वाला कोई नहीं। मुश्किल में तो यह भी है, लेकिन मशहूर नहीं। शायद इसीलिए समस्या में तो यह भी है, लेकिन समाचार में नहीं। यह भीड़ में धक्के खा लेता है, आमदनी के ताने सुन लेता है, उदास होकर जी लेता है, कड़वे सच पी लेता है, थोड़ा किस्मत को कोस लेता है, मन ही मन रो लेता है। किश्तों पर कट रही जिंदगी से पीछा नहीं छुड़ा पाता है, लेकिन हैसियत के मुखौटे से मुस्कुराकर हर दुख भूल जाता है। समझौता तो नस नस में है इसके, समझौता तो नस नस में है इसके। होशियारी से मन को बहलाता है, होशियार है यह मिडिल क्लास कहलाता है। समझदार है यह मिडिल क्लास कहलाता है।